सो व्हाट्सअप पीपल, दिस इज़ गर्व एंड यू आर वाचिंग गर्व्स लाइव। तो गाइस स्वागत है आज की एक नई वीडियो में। तो गाइस जैसे कि आपको पता है कि मैं अभी कनाडा में ही हूँ, तो बस 2 दिन और बाकी हैं मेरे इंडिया वापस जाने के। तो उससे पहले मैं कुछ अपने लिए पर्सनल चीज़ें लेना चाहता था जो कि मेरी ऑल टाइम फेवरेट थी, बट इंडिया में कुछ ऐसा टाइम नहीं मिल रहा था लेने का, क्योंकि ऐसे होता है चलो यार इंडिया में बाद में ले लेंगे यार, फिर ले लेंगे, अभी ज़रूरत नहीं है। बट जब बंदा बाहर कहीं घूमने आया होता है, उसका शौक़ होता है शॉपिंग करने का, हर चीज़ खरीदने का, तो हमारा भी मूड बन गया भाई कुछ अपने लिए यूनिक सा महंगा सामान खरीद ले। तो गाइस 2 चीज़ें ली हैं आज मैंने, तो दोनों की तो आज मैं अनबॉक्सिंग नहीं करूँगा, बट एक की अनबॉक्सिंग मैं आज ज़रूर आपके सामने करूँगा। और आई एम सो एक्साइटेड बिकॉज मुझे उसको बहुत जल्दी अपने हाथों में पहनना है। तो इससे आप समझ गए होंगे कि मैं एक वॉच के बारे में बात कर रहा हूँ। तो वो वॉच कौन सी है गाइस? तो वॉच है वो हमारी, हियर वी गो, एप्पल वॉच गाइस। तो ये है, अभी मैं परचेज़ करके आया हूँ घर पे। तो जैसे कि कैमरे में देख सकते हैं, ये है एप्पल वॉच 4 सीरीज़ 44 mm की है ये गाइस वॉच का साइज़। और इसका प्राइस मैं आपको बता दूं, इसका प्राइस मुझे पड़ा है यहाँ पे अराउंड टैक्स डाल के। वैसे इसका MRP है $559 का, बट टैक्स डाल के जो टैक्स इंक्लूड होता है यहाँ पे वो लगभग टोटल मुझे पड़ी है $626 की। तो आप लगा लीजिए कि मतलब अराउंड $67-66 का टैक्स लगता है यहाँ पे, GST एंड टैक्स जो भी है। तो उसके वजह से मुझे टोटल पड़ा ये अपना $626 की। तो इंडिया के लगभग अराउंड 33,000 रुपीज़ बन जाते हैं। बट हाँ, फिर भी इंडिया के मुकाबले यहाँ पे प्राइस फिर भी सस्ता मिला मुझे, अराउंड 8-9 हज़ार रुपये कम मिली मुझे यहाँ पे एप्पल वॉच 4 सीरीज़ 44 mm। तो आज इसी की अनबॉक्सिंग होगी और आई एम सो हैप्पी। और मैंने एक और चीज़ ली है अपनी व्लॉगिंग के मतलब सेटअप के लिए, तो वो भी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में उसका हम रिवील करेंगे कि लाइक कौन सी मैं चीज़ लाया हूँ जिसके मैं अनबॉक्सिंग करने लगा हूँ। क्योंकि इंडिया जाके बहुत से प्लान हैं, बिकॉज यहाँ पे तो घूम लिया, अब इंडिया जाके हमने करनी है मोटो व्लॉगिंग। और मोटो व्लॉगिंग करने के लिए चाहिए होता है एक अच्छे सा सेटअप। वो तो मेरे पास था ऑलरेडी, बिकॉज जिसमें मैं अभी वीडियो भी बना रहा हूँ, ये भी मैंने 200D से ही बना रहा हूँ। बट एक जो होता है ना, एक थोड़ा अपग्रेड करने की लालच होती है, आपको दिखाने की अच्छी वीडियोस, अच्छी क्वालिटी, उसके लिए बंदा मेहनत करता है। उसके लिए फिर आपको अपग्रेड करने के लिए बड़ी अच्छी चीज़ें चाहिए होती हैं। तो वो सारा आपको मैं अब इंडिया जाके बताऊंगा कि मैंने क्या क्या शॉपिंग करी है, यहाँ पे कितने की मुझे चीज़ें पड़ी हैं। तो वो सारा कुछ जाके इंडिया, बट यहाँ पे जो अभी हम अनबॉक्सिंग करेंगे, करने को तो मैं इंडिया जाके भी अनबॉक्सिंग कर सकता था, बट गाइस मुझे यहाँ से पहन के जानी है ये घड़ी। तो इसलिए मैं वेट नहीं कर सकता अभी का 2 दिन का कि मैं इंडिया जाके पहनूं, बिकॉज 4-5 दिन तक इंडिया तो पहुँचना ही है मुझे, बट आई कांट वेट। तो अभी इसको हम अनबॉक्स करते हैं गाइस और अपनी कलाई पे इसको पहनते हैं। तो चलिए अनबॉक्सिंग करते हैं इसकी गाइस। तो चलिए गाइस करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। तो सबसे पहले यहाँ से नीचे से इसको खोलते हैं और यहाँ से हमने इसका रैप ऐसे खोला और कुछ ऐसे यहाँ पे गाइस ये होता है बंद। तो यहाँ से इसको खोल के तो ये देखिए गाइस इसके अंदर सारा ऐसे इसकी वॉचेस के बना होता है। तो काफ़ी अच्छी पैकिंग है, प्रीमियम क्वालिटी की। तो इसको रखते हैं हम साइड पे। तो अब आ जाते हैं हम वॉच के ऊपर। तो सबसे पहले आपको मिलेगा वॉच का लोगो। तो जैसे हम बॉक्स खोलते हैं तो इस साइड पे आपको वॉच मिलेगी, जो कि पाउच के अंदर बहुत ही अच्छे तरीके से आपको पैक मिलेगी। तो ये गाइस मैंने ब्लैक कलर में ली है, जो कि मैट फिनिश है। स्टेनलेस स्टील में भी आती है, बट वो थोड़ी महंगी थी, वो सिर्फ सेलुलर और GPS आती है।
और जो मैंने ली है वो है GPS। ये आप देख सकते हैं इसका डायल कितना अच्छा है। पीछे आपके सेंसर मिल जाएगा जो कि चार्जिंग पॉइंट होता है, और आपका ECG, हार्ट रेट, वो सारा इस यहाँ से मेजरमेंट हो जाती है। तो इसको रखते हैं हम साइड पे अब। तो अगर आप यहाँ से खोलेंगे तो इसमें तो आप सारा मैनुअल वगैरह होता है इसमें, जो भी है ये आपको मैनुअल मिल जाएंगे इसमें। तो यार तो गाइज़ ये है इसका वायरलेस चार्जर, जो कि यहाँ पे चार्जिंग लग जाती है ऐसे, तो आप इसको यहाँ से चार्ज करेंगे। और ये है इसका चार्जर। यार यहाँ का ये पॉइंट ये एक्चुअली यहाँ के कनाडा का है, इंडिया का नहीं है, तो इसके लिए मुझे अलग वहाँ पे जाके शू लेना पड़ेगा। एक्चुअली वो तो मेरे पास पड़ा है, वो मैं यूज़ कर लूँगा। तो बस कुछ खास नहीं है, यही थी पैकिंग इसकी। अब इस वॉच को हम अपने मोबाइल के साथ पेयर करते हैं। तो वो पेयर करने के लिए आपको मोबाइल में एक ऐप होता है iWatch के नाम से, उससे आप इसको पेयर कर सकते हैं। तो चलिए अगला प्रोसेस शुरू करते हैं। इसको अपने मोबाइल से पेयर करके इसको स्टार्ट करते हैं। तो अब गाइस, अब हम इसको करते हैं अपने मोबाइल के साथ पेयर। तो सबसे पहले यहाँ पे हम देखते हैं, तो यहाँ से हम करेंगे इंग्लिश सेलेक्ट, और यहाँ पे तो ऊपर अभी कनाडा लिखा है, बट हमें नीचे स्क्रॉल करके इसको इंडिया करेंगे। मेरा इंडिया, तो इंडिया को सिलेक्ट कर लेंगे हम अभी। तो सेटिंग लैंग्वेज का ऑप्शन आ जाएगा यहाँ पे, अभी सेटिंग लैंग्वेज हो रही है। तो अब यहाँ पे आप जैसे गाइस दे सकते हैं, ओपन द एप्पल वॉच ऐप ऑन योर आईफोन एंड टैप स्टार्ट पेयरिंग। तो अब हम मोबाइल को ऑन करेंगे, तो ये आपको यहाँ पे दिख गया और मेरे मोबाइल पे भी आ गई एप्पल वॉच की। तो अभी हम यहाँ से इसको कंटिन्यू करेंगे। तो आपको ये अपने मोबाइल की स्क्रीन पे एप्पल का सारा मिल जाएगा देखने को। तो उसके बाद यहाँ से स्टार्ट पेयरिंग दबा के, तो ऐसे एक पेयरिंग का आपको आ जाएगा। तो आपको घड़ी को इसके ऊपर रखना है ऐसे, और ये आपकी ऑटोमेटिकली गाइस पेयरिंग हो रही है आपकी अभी। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा अपडेट नाउ। तो अभी हम इसको अपडेट करते हैं। तो अभी अपडेट का ऑप्शन आ चुका है। तो दिस में टेक अ फ्यू मिनट्स। तो देखते हैं कितना टाइम लगता है अपडेट होने में। तो फाइनली गाइस अपडेट हो चुका है वॉच, और इसमें मेरा सॉफ्टवेयर मोबाइल में। तो अब दोबारा इसको करते हैं स्टार्ट। तो लगभग 1 घंटा लग गया मुझे करते हुए। तो लेट्स सी अगेन। तो गाइस इसमें आपको ऑप्शन आता है कि आपने लेफ़्ट साइड पे घड़ी को बांधना है या राइट साइड को। तो मैं तो लेफ़्ट में ही करूँगा इसको। तो इसको लेफ़्ट कर दिया। तो नाउ एग्री, इनेबल रूट ट्रैकिंग, डिसेबल रूट, तो इनेबल रखते हैं इसको। शेयर विद एप्पल, देन ओके, क्रिएट पासवर्ड। कैन बी इजीली गेट, डू यू स्टिल वांट टू, आपकी बर्थ डेट वगैरह सब कुछ पूछता है। तो अगर आपको ये भरना हो तो बाद में भी भर सकते हैं। तो इसको मैं बाद में भरता हूँ। तो ये डेली मूव गोल, इसमें सारा आपको पूछता है। तो ये भी अगर आपने भरना है तो आप अपने हिसाब से भर सकते हैं। लाइक 300 कैलोरीज इसमें शो कर रहा है। तो आप अपनी मर्ज़ी से जो भी कर सकते हैं कि आप लाइटली वेट यूज़ करते हो, हाईली करते हो, वो आपके ऊपर डिपेंड है। जितना हाईली करोगे उतना 900 कैलोरीज लाइक बर्निंग में आपकी आ जाएगी। तो मैं लाइट ही रखता हूँ अभी। तो देन कंटिन्यू, इंस्टॉल ऑल। तो फाइनली इतनी मुशक्क़तों के बाद अपनी वॉच हो चुकी है शुरू। तो इस तरह का इसका फेस है यहाँ पे। अब मैंने इसको शुरू करना है तो इसका पासवर्ड भरता हूँ। 1 2 3
तो ये गाइस शुरू हो चुकी है। तो इसमें सारा आपको दिखने को मिल जाएगा। वाईफाई अगर कनेक्ट है, ये आपकी बैटरी का परसेंटेज दिखाता है यहाँ पे 92% जो भी है। तो इसके बाद सारा जो भी है इसके अंदर वो अभी भी मुझे इतना पता नहीं, अभी मैं इसको चला के देखूँगा तो सारा पता लगेगा। एंड ये इसका होम स्क्रीन आ जाती है। इसके अंदर जो भी इसकी सेटिंग्स वगैरह है ये सारा इसके अंदर आ जाता है। तो अभी इसको मैं चेक करता हूँ कि क्या क्या है इसमें। तो बस इतना था गाइस कि वॉच फाइनली स्टार्ट हो चुकी है। अब इसको पहनूंगा मैं, तो देखते हैं कैसा फील होता है। तो ठीक है गाइस, ओके, चलते हैं, बाय बाय, टेक केयर एंड डू सब्सक्राइब टू द चैनल।